उसके बाद मेरी बाइक में और भी इश्यूज़ थे, बट जो सबसे इम्पोर्टेंट इशू एक आ गया था। बेसिकली व्हेन आई एम राइडिंग द बाइक, एक बहुत तेज़ शार्प नॉइज़ आ रही है। इसको दिखाने के लिए मेरे ब्रदर गए गुड़गांव के सर्विस सेंटर इस इशू को दिखाने के लिए। सर्विस इंजीनियर्स वर नॉट एट ऑल रेडी टू एक्सेप्ट कि कोई प्रॉब्लम भी है इस पर्टिकुलर बाइक में। मैं ये एचडी के इसके शोरूम पे सामने खड़ा हूँ, इसमें कुछ पंप में से आवाज़ आ रही है और आप सर कौन है? आप सर मेरी वीडियो मत बनाओ। फिर कौन बोलेगा? क्या कौन बोलेगा? ये सर्विस सेंटर के अंदर है। मैम जॉब कार्ड आप देंगी? नहीं। ठीक है, ये मैम है, इन्होंने बोला है जॉब कार्ड ही नहीं दे सकती है। इसका ना आप फ़ोटो ही अलाउ कर रही हैं और इनके रिपेयर है, मैकेनिक्स है, उनका साफ साफ मना करना है कि वो जो है नहीं देंगे, ना ही कोई प्रॉब्लम। This man and this lady is denying that there is any issue and they cannot even let me take a picture of any kind of receiving कि मेरी बाइक यहाँ पे आई थी। And then I understood कि they are not going to help me out. I wrote to Java SD the issue. Now I get a response from not the Gurgaon service center but rather from the North Delhi service center. Sir, please visit the service center for bike checkup. And I was seriously shocked कि यार अभी I am taking a service from another service center, from Gurgaon service center. Why the North Delhi service center is reaching out to me? मैं eventually इस service center के पास जाता हूँ and to my astonishment again same thing, 3 mechanics were there और तीनों ने, जो मैं उनको आवाज़ सुना रहा था इस पंप की जो आ रही थी, उन्होंने उस चीज़ से मना कर दिया कि ये कोई इशू नहीं है, ये तो नॉर्मल है। फॉर्चुनेटली उसका कस्टमर वहीं पे खड़ा हुआ था, वो अपनी बाइक को सर्विस करवाने आए थे कि सर देख लो इसमें से तो आवाज़ आ रही है। एंड जनरली उसमें से मेरे से भी ज़्यादा फ्यूल पंप से आवाज़ आ रही थी। उन्होंने पूछा कि आपकी बाइक कितने टाइम से चली है, कितना किलोमीटर चल गई? मैंने बोला 18,000 किलोमीटर्स प्लस। सो उन्होंने बोला कि यार ये तो देखो 10,000 ही चली हुई है। Now I am very thankful yet again to Mr. Kshitij, who's the owner of that bike. और उन्होंने फिर बोला हाँ ये आवाज़ बहुत तेज़ आने लग गई है पिछले 5-6 दिन से और मैं भी इस आवाज़ से परेशान हूँ। वो तो अभी मेरे पास और टाइम नहीं है इसलिए मैं इसको बताया नहीं हूँ आपको। एंड देन दे हैड टू एक्सेप्ट। मैंने सेट कि यार देख लो यहाँ पे 2 कस्टमर हैं, आपको सेम प्रॉब्लम बता रहे हैं। वो 10,000 किलोमीटर पे इतनी आवाज़ कर रही है और ये 18,000 किलोमीटर पे इतनी आवाज़ कर रही है, तो देयर इज़ सम सीरियस इशू विद द फ्यूल पम्प। मैंने उनसे बोला कि आप बताओ मुझे ये फ़िक्स चाहिए। दे सेड कि सर फिक्स कर ही नहीं सकते। मैंने बोला क्यों? बोले सर पार्ट नहीं है। मैंने बोला कि पार्ट कौन सा नहीं है? दे सेड कि सर फ्यूल पम्प चेंज होगा और वो अभी है नहीं।